बिरयानी का लालच देके 6 डॉगीज को मारा गया और कुछ डॉगीज अभी तक क्रिटिकल कंडीशन में हैं। लखनऊ में चिकन बिरयानी बनाया गया था और उसको स्ट्रे डॉग्स को फीड करा गया। बेचारे डॉगीज को थोड़ी ना पता था कि उसमें पॉइजन मिला हुआ है। 6 डॉगीज खा लेते और वहीं पे मर जाते और कुछ डॉगीज जो थोड़ा थोड़ा खाए थे वो अभी भी क्रिटिकल कंडीशन में हैं। ये करने का पीछे का रीजन तो अभी तक पता नहीं चला है, बट खैर इतने घटिया लोग इस दुनिया में पड़े जो कि इस हद तक गिर सकते हैं, कुछ कहने के लिए वर्ड्स ही नहीं है। बट एक चीज बोलूंगी, ऐसे लोगों को नर्क भी नसीब ना हो।